तो यहाँ पे जिंक ग्रेनुअल हमने लिया है, इसमें हम क्या ऐड करेंगे, एसिड। क्या ऐड करेंगे, एसिड। ठीक है, ध्यान से देखिए, इसमें हमने ये एसिड ऐड कर दिया। अब इस फ्लास्क को हम क्या करेंगे, कवर कर देंगे, क्लोज कर देंगे, जिससे गैस जो है हमारी बाहर ना निकले। ठीक है, एक और कर लेते हैं, रुको।